तो पोसी बढ़ चुकी है और इधर द्राक्ष आज सुबह सुबह में आए हैं तो द्राक्ष थोड़ी सी खाएंगे और स्ट्रॉबेरी कोई नहीं खाएंगे ना आज तो उसका जूस बना के पी लेंगे ऐसा सोच रहे हैं तो चलिए अभी मम्मी मिल गई पहले तो मम्मी को पूछते हैं गुड मॉर्निंग मम्मी गुड मॉर्निंग जय श्री कृष्णा तो क्या बना रहे हो आज और आज वो मोहन थाल और टोपरा पाक बना डालने का डालेगा टोपरा तो... तो पाक की रेसिपी देने में आएगी आपको और चलिए इधर सुबह सुबह में फोन में क्या देखा जा रहा है गुड मॉर्निंग जय श्री कृष्ण जाने का है तो सोनल को दोपहर के बाद तो क्लासेस में जाने का है और क्या बनाने का है दोपहर के खाने में

और कल के वीडियो में इतना खास नहीं था क्योंकि कल लाइट बाइट ऐसा नहीं था तो नहीं ज़्यादा ले पाए और शादी में जाना था ऐसा सब कुछ था बहुत हड़बड़ी थी इसलिए कल का वीडियो नहीं आया है कल वीडियो आया था लेकिन इतना लंबा नहीं आया तो चलिए अभी मिलेंगे दोपहर के टाइम क्योंकि पे, दोपहर के एक और दोपहर के लंच करने के लिए सब लोग आ चुके हैं तो देख लीजिए दोपहर के लंच में चौड़ी बटेटा की सब्जी और रोटी इधर वेजिटेबल संवारा और दाल भात है तो सब लोग खाने के लिए बैठ चुके हैं तो रोहित भाई अभी आप जल्दी जल्दी चले जाते हो आपकी न्यूज़ लेने के लिए जाती है सुबह मैं जल्दी होता हूँ तुम लेट होते हो हमारा लेट हो जाता है तो न्यूज़ अभी ले लेंगे पापा का सुविचार का भी ऐसा होता है अभी दो के बाद है। आता है, है? पाँच बजे का रखने का है हमारा तो पापा को पाँच बजे सुविचार देंगे तो चलिए फटाफट जिन लोगों को खाना है वो आ जाइए सोरे की सब्जी और रोटी और खाने के बाद अभी हम बनाने वाले हैं टोपरे पाक तो उसकी रेसिपी आपको डिटेल में देने में आएगी सभी लोगों का खाना बना हो चुका है फिनिश और दोपहर के दो बजे सब लोग अपना काम फिनिश करके अभी टोपरा पाक बनाने में लग गए हैं तो चलिए है, मम्मी बना रहे हैं टोपरा पाक तो हमारा मास्टर शेफ जी आ चुके हैं टोपरा पाक बनाने के लिए मम्मी आपको पता है मा, मास्टर शेफ किसको बोलते हैं खाना ना किया मास्टर सब कुछ आता है ना, उसको आ, मास्टर बोलते तो बतातु तो, तो देख लीजिए हमने लिया हुआ है मावा तो मम्मी कितना मावा लिया है टोपरा पाक बनाने के लिए पांच सौ मावा लिया है अभी इसको क्या करना है तो पिघल जाएगा कि ऐसे ही रहेगा तो मावा को अभी सेकना पड़ेगा तो सेकने में टाइम तो बहुत ज्यादा ही लगेगा कितना लगेगा तीन तो तीन पे आप सेकोगे ना तो टाइम लगेगा और कैसे पता चलेगा कि हमारा मावा सेक गया पूरा ओगड़ ही जाएगा तो पूरा का पूरा मावा पिघल जाएगा ना तब आपको पता चल जाएगा की इसमें से घी निकलेगा कि नहीं निकलेगा मावा कहाँ से लाए हैं દેહ માં કઈ વાસ ખના ગામ સે હા તો ગામ કા માવા આયા લેકિન મુજે એ વાલા માવા હે ને મમે બિલકુલ પસંદ નહી આવો વ્હાઇટ માવા આતા હે ને ઓય મુજે પસંદ હે જી આય આવે ઈ વ્હાઇટ જ આવે આપડે તો ઇન લોકો કા ક્યું એસા કલર આતા હોગા ઓર સભી લોગ ગામ સે ઈ ક્યું માવા મગવાતે હોતે એ તો દેહ માં તે અમુ કા ભેંનું નો માવો હોય ને એટલે લાલ હોય ને આપણે ઘી આ ગરમ કરી એક વાટકી ઘી હોતે ને વાત તો દેહ માં ભેંનું નો માવો હોય તો આયા ભેંનું જ હોય તો પેલા માં इधर लोगों का वाइट होता है मुझे ऐसा लगता है इसमें घेटा बकरी और सभी का मिक्स दूध होता है ना तो उसका मावा बनाते हो गए नहीं रखता वह ऐसा है तो चलिए भाई मावा में बातों बातों में अभी मावा पिघलने में टाइम लग जाएगा तो थोड़ी बहुत बातें करने लगे थे तो टोपरा हमने 500 लिया है 500 मावा लिया है और खांड हमारे घर में हम इस तरह से ना प्रते आपके घर में आप किस तरह से नाप रखते हो गया मैं पता नहीं है क्योंकि तो खांड का तो हमने प्रॉपरली वजन नहीं किया है ना मम्मी हाँ ये 700 ग्राम हम का जो है लिया पर माप तो का बेलू सात सौ ग्राम जैसी खांड होगी अभी मावा देख लीजिए आधा पिघल गया है अभी आधा आधा पिघलेगा वाह इसमें से थोड़ा थोड़ा घी तो निकलने लगा देख है लीजिए अभी इसके अंदर से घी निकलने लगा है तो अभी अभी भी मावा सेकाई नहीं गया है तो अभी इसको थोड़ी देर सेकने देंगे फिर उसमें इसके अंदर ही टोपरा पक डाल देने का है अभी भी वो तो भूल ही गया खांड की चाशनी आएगी गुड़ होता तो सीधा डाल देने का रहता है ना तो गुड़ में टोपरा पाक बनाया है कभी सुना भी नहीं है हमने का आ, खांड, आ, खांड में बना डालते देख लीजिए धीरे धीरे करके कितना घी निकलने लगा है इसलिए हमने टोपरा पाक के अंदर घी नहीं डाला था हमको पता था कि मावा के अंदर से थोड़ा बहुत घी निकलेगा तो देख लीजिए धीरे धीरे घी निकलने का बढ़ रहा है और मावा सेका जाएगा तब आगे की सांसनी बांसनी लेंगे वो आपको दिखाएंगे क्या कहना चाहते हो मम्मी आप इधर के मावे में नहीं निकलता है तो देख लीजिए गांव के मावे में से घी निकलता है बहुत ज्यादा ही घी निकल चुका है तो अभी क्या करने का है मम्मी आ स्मेल भी आने लगी है टोपरा सेक गया है उसकी हाँ हाला पक पाएगा बो भाईगा तो इधर टोपरा पक इसलिए बनाने में आ रहा है क्योंकि हमने तो शुगर वाला नहीं खाने का है इसलिए हम ज्यादा नहीं, नहीं, नहीं खाएंगे थोड़ा बहुत रखे थे हमने हाँ टोपरा पक ये तो पप्पा का तो पांच सौ पेंडा फिनिश हो चुके है और इधर देख लीजिये मावा हमारा सेक गया है अभी खांड की चाशनी लेंगे वो आपको दिखाएंगे किस तरह तो से, से लेते हैं अभी चाशनी लेने में आ रही है तो आपको दिखाते हैं हमने खांड ली थी एक वाटिक उसमें जितनी खांड डूब जाए उतना ही आपको पानी लेने का है फिर इसकी चाशनी बनाने की है तो कैसे पता चलेगा मम्मी चाशनी आ गई है और हाँ है। इसमें दो तार की चाशनी लेने की के सभी खाना बनाते हैं उसमें दो तार की चासणी लेने और अभी कोपरा पाक देख लीजिए पूरा का पूरा सीन के आता है पहले जब टोपरा पाक बनाते थे ना तब किस तरह से बनाते थे जो पूरे वाट के टोपरे आते है ना उसको सीन के फिर बनाते थे टोपरा पाक ऐसे तो बनाते थे ना मम्मी हमने पहले तो वो वाला टोपरा टोपरा सस्ता ना हाँ तो उसको सीन के ही खमणी बनाते थे वो वाला टोपरा पाक इससे भी ज्यादा मीठा लगता है मम्मी हाँ इसमें कुछ नहीं होता है सिर्फ टोपरे का भूखा ही रहता है और उसमें टोपरे के अंदर तेल भी रहता है लेकिन अभी टोपरे भी जो आ रहे हैं ना उसमें भी इतना ज्यादा तेल नहीं रहता है टोपरे में से भी निकाल लेते हैं तो अभी चाशनी लेने में आ रही है चाशनी जब आ जाएगी तब आपको चुकी है।, है तो पूछते हैं मम्मी को किस तरह से चाशनी आती है मम्मी तो देख लीजिए इसमें आपको दो तार दिखने में आएगा अभी भी नहीं आई है आई है कि नहीं आई है अभी एक तार आया है अभी थोड़ी देर अभी हम रहने देंगे दो तार जब बन जाएगे ना इसलिए हमको पता चल जाएगा क्या आ, है तो अभी थोड़ी देर रखने का तो है कि तो इस तरह से आपको दो तार की चाशनी ले लेने की है अभी इसको हम ले जाएंगे नीचे इसमें टोपरा और मावा सब कुछ मिक्स करेंगे आ चुके है उसके अंदर हमने क्या क्या मम्मी डाला पहले क्या डाला जायफड़ और एलसी और अभी इसके अंदर एल भी ना कीजिए ना एल एलसी और जायफल अभी इसके अंदर देख लीजिए मावा को पिघलने में आ रहा है मावा जब पिघल जाएगा ना तब इसके अंदर हम ये टोपरा पक डाल देंगे तो हम टोपरे की गोली बनाएंगे कि स्क्वायर में कटिंग करेंगे कटिंग काजू काजू कतरी जैसी हम कटिंग करेंगे तो देख लीजिए मावा अच्छे से पिघल गया है अभी इसके अंदर हम टोपरा पा लीजिए धीरे धीरे अभी मावा के अंदर टोपरा भी हमने डाल दिया है अभी इसको अच्छे से मिक्स करने का रहता है अभी पूरा सभी टोपरा चला जाएगा मम्मी जाए। जाए। तो अभी हम थोड़ा थोड़ा ही डालते हैं अच्छे आगा से आगा। मिक्स करने जा अच्छे से मिक्स करते हैं जितना मिक्स हो जाता है ना तो उतना हम डालते हैं अभी देख लीजिए वो मावे में से जो घी निकला था ना वो भी थोड़ा इसमें हम डाल देते हैं तो अच्छे से मिक्स हो जाए सब तो अभी इतना टोपरा बचा हुआ है सारा इसके अंदर मिक्स कर देंगे खो सभी चला ही जाएगा क्योंकि मावा भी ज़्यादा ही था तो देख लीजिए अभी इस तरह से हमारा टोपरा पाक बना अभी हम इस थाली में ही स्क्वायर स्क्वेयर करेंगे इस थाली में पूरा डाल देंगे टोपरा पाक तो को तो देख लीजिए अभी भी एक मुट्ठी डाल दी है टोपरे की अभी इतना ही बचा है तो पूरा का पूरा ही डाल दो अभी एक मुट्ठी के लिए क्या रखेंगे हाँ तो इसमें क्या हिलाने में दिक्कत होती है ना इसलिए धीरे धीरे हम डालते हैं ऐसे मिक्स हो गया है अभी देख लीजिए थाली में जा रहा है पूरा समा जाएगा थाली में तो पूरा आ जाएगा थाली में अभी इसको अंदर हम स्क्वेयर कटिंग करेंगे इसको अच्छे से अच्छे। फाइनली टोपरा पाक डाल दिया है और देख लीजिए अभी अच्छे से इसको फिनिशिंग करने में आ रहा है अभी इसका कटिंग होगा तो कटिंग होएगा फिर आपको दिखाएंगे दोपहर को जब हम ऑफिस से घर पे आएंगे ना तो किस तरह से टोपरा पाक बनाए तो ये हमारी थी टोपरा पाक की रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट करके बताना और आपको नेक्स्ट रेसिपी अभी कौन सी देखनी है वो कमेंट करके देखाना और कमेंट बॉक्स में लिखना तो हम कमेंट पढ़ेंगे ना तो आपको जो भी नेक्स्ट रेसिपी देखनी होगी ना वो हम बनाएंगे तो चलिए अभी मेरे को जाना है ऑफिस पे ऑफिस से आएँगे ना तब आपको दिखाएंगे कि किस तरह से हमने टोपरा पाक की टेपली बनाई है तो मिलेंगे आपको पाँच बजे के शाम के साढ़े पाँच और हमने टोपरा पाक की जो टेफली शिप कटिंग की गई थी आपको दिखाया नहीं है कि किस तरह से बनी है तो चलिए वो दिखा देते हैं कि किस तरह से बनी हुई है तो देख लीजिए इस तरह से हमारा टोपरा पाक हो चुका है रेडी और हाँ एक बात कि हमारा टोपरा पाक इसलिए थोड़ा सा पीला जैसा लग रहा है ये गांव से मावा आया था ना इसलिए पीला जैसा लग रहा है व्हाइट मावा का बनाओगे ना तो व्हाइट लगेगा और दूसरी एक बात डायरेक्ट टोपरे को दोपरे में डाल दोगे ना फिर भी व्हाइट ही लगेगा इसमें मावा है इसलिए थोड़ा सा पीला लग रहा है तो चलिए इसी के साथ पापा का ले लेते तो देख लीजिए हैं तो बता दीजिए ते ब सको पर तुमने शांति न सारा कर्म ने सारा विचार करो तो तुमने शांति चौकस मिले ऐसा है तो सारे कर्म करने जाए और सारे सारे विचार करना चाहिए शांति चाहिए तो तो भाई पापा का कहना ऐसा है पैसा से तो आप सब कुछ खरीद सकते हो और अच्छे कर्म और अच्छे विचार करोगे तो सब कुछ आपको मिलेगा अच्छे कर्म करोगे फिर भी आपको पैसा मिलेगा ऐसा भी बात है सौ टका शांति नहीं मिलती है ना भाई कर्म करने से भी तो पैसे भी होने चाहिए ना पैसे भी नहीं है तो मेरे को वो लेना वो लेना तो कर्म से नहीं आ जाएगा अच्छे कर्म आपका कर्म ही अच्छा होगा ना तो पैसा कहीं से भी आ जाएगा कोई भी घोड़े पे दाव लगा दो दोगे है। ना से है तो ये करम उसने कर्म वो कर्म नहीं वो कर्म नहीं अपने नसीब के कर्म की बात है उसने अगले भाव में कुछ ऐसा कर्म किया होगा और ऐसा भी नहीं है ना वो मजदूर है तो उसको ऐसा लग रहा है कि हम हर रोज ऐसे काम करते है वो अपनी जिंदगी में मस्त भी हो सकता है ना उसके मन में क्या है वो तो हम देखने गए नहीं गए तो ऐसा है भाई ऐसा हो जाता है तो चलिए मम्मी तो गए कुछ मार्केट में लेने के लिए और इधर इस साइड स्त्रिया लग रही है तो कैसा कर्म करना चाहिए बताइए चलिए कैसा कर्म करना चाहिए खाए पीने करने का ऐसा कर्म करना चाहिए हमने कर्म तो अच्छे करने चाहिए हाँ तो चलिए भाई इस साइड स्त्रिया चल रही है तो इन लोगों की स्त्रिया करेंगे और अभी आंबला बनाया था मम्मी ने चॉकलेट आंबला तो वो मैं आपको दिखाना भूल गया था तो देख लीजिए चोकलेट आंबला है इस तरह से है मम्मी ने एक बार चाशनी डाली के नहीं डाली मुझे पता नहीं है क्योंकि कल तो बताना भूल गए थे तो चलो फिलहाल अभी थोड़ा बहुत काम है वो भी करेंगे फिर रात के डिनर में और सब कुछ क्या बनाते हो खाने का तो डिसाइड हो गया है क्या बनाने का है तो चलिए पूछते है क्या बनाने का है तो सोनल जी बता दीजिए कि शाम के खाने में क्या बनाया जाएगा बटे का तो बटे का पोवा क्यों बनाने का है बटे का खान मन जो रोटला रोटला क्यों नहीं पसंद है पर प्पा ने नहीं।, नहीं कि बोला था कर्म ऐसा करने का इसलिए खाना भी अच्छे थे, अच्छे से तो सही है तो हलवा खोराक बनाने में आएगा बटे का पोहा का बटे का और कांदे आ चुके है मेरे में थोड़ा बटे का कम आया ना ऐसा करने का થોડું કામ હતું એટલે ગઈ હતી થોડી દેર ઇધર દેખ કે બાદ કર લેના પેલે ફીર બાદ મેટના मोबाइल के साथ बात करते ना ऐसे बोलने का इधर ज्यादा मजा आता है है ज्यादा कहाँ पे मजा आता है तो चलिए गाई आज के खाने में जो बनना था वो बता दिया है और मम्मी कुछ मार्केट से सब्जियाँ लेके आए तो वो नहीं दिखाएंगे तो आज का वीडियो का एंड इधर ही कर देते हैं आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो लाइक करके शेयर कर दो कमेंट करके सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले कर दो और आज के वीडियो में कमेंट बहुत ज्यादा ही करना मेरे को इस वीडियो में शो कमेंट तो चाहिए तो देखते हैं कौन कौन लोग कमेंट करते हैं काफी सारे लोग वीडियो तो देख लेते हैं लेकिन कमेंट कोई नहीं करता तो हो सके तो थोड़ी बहुत कमेंट कर देना क्योंकि आज ब्लॉग में काफी मेहनत की है टोपरा पाक बनाया है इसलिए है ना क्या बोलना चाहती है तू कुछ नहीं, नहीं तो दाग हस क्यों रही है तू ऐसा है तो चलो इस वीडियो का एंड कर देते बाय बाय